We'll turn to Romans chapter 7 today. हम आज रोमियों का सातवां अध्याय से देखेंगे. You know, in Romans chapter 7, it's dealing with a life where we are married to the law. It is describing a life of a person who is married to the law. रोमियों के पुस्तक में ये समझाया गया है कि हम जो हैं हमारी जो शादी जो है व्यवस्था के साथ हुई है. Romans chapter 7 is dealing with that. हाँ, जो रोमियों का सातवां अध्याय है वो ये बताता है. So you know, when we are unbelievers, we have not come to the Lord, the old man or the man who wants to sin, the man who loves to sin, was ruling our life. तो जब हम यीशु मसीह को नहीं जानते थे तब जो हमारा पुराना स्वभाव है वो हमारे ऊपर अधिकार जताता था. But when we are born again, what happened is that old man is dead. लेकिन जब हम पुनर्जन्म हमने पाया तो हमारा जो पुराना मनुष्य है वो मर जाता है. Now, we are to be married to Jesus Christ. और हम अभी यीशु मसीह के साथ विवाहित हैं. But what happens in the life of many believers is that instead of getting married to Jesus Christ, it is possible that we can be married to the law. लेकिन कई बार क्या होता है, हम विश्वासियों के जीवन में हम जो है यीशु मसीह से विवाहित होने के बजाय हम जो है अभी भी व्यवस्था के साथ विवाहित है. In other words, we are looking into the God's law, we love God's law, we try to keep God's law, but the problem is it brings us into all sorts of bondage. हम जो हैं जो व्यवस्था के अनुसार जीना चाहते हैं और प्रयास भी करते हैं लेकिन ये जो है हमें एक बंधन के नीचे लेकर आता है. You know, law has got a purpose to do. The purpose of law is to show us how bad we are, how terribly sinful, how terrible sin is. That only law can show. लेकिन व्यवस्था जो है उसका एक उद्देश्य है वो ये है कि हमें पाप की जो गंभीरता है वो हमें दर्शाए. But in Galatians chapter 4:23 it says law is a tutor that leads us to Christ. See, law cannot free us from sin. It can only show us the terribleness of sin. जैसे गलातियों का चौथा अध्याय और उसके 23 वचन में लिखा है कि जो व्यवस्था है वो सिर्फ हमें एक शिक्षक के रूप में हमें सिखाता है. I think that's not 23. I don't know. It is no chapter 3 verse. Galatians chapter 3 verse 24. Yeah, Galatians 3 verse 24 says that. जैसे गलातियों का तीसरा अध्याय और उसके 24वें वचन में लिखा है, इसलिए व्यवस्था मसीह तक पहुंचाने के लिए हमारी शिक्षक हुई है कि हम विश्वास से धर्मी ठहरे. So it's like a mirror. Mirror can show how dirty our face is. वो एक दर्पण के जैसे है, वो हमें दिखाता है कि हमारा मुंह कितना काला है या कितना गंदा है. But none of us will clean our face with the help of mirror. लेकिन हम उस दर्पण का उपयोग हमारा मुंह साफ करने के लिए नहीं करते हैं. That we have to go to water. Water can cleanse our face and make soap and water can cleanse our face. उसके लिए हमें जो है पानी और जो साबुन है उसका उपयोग करना पड़ेगा हमारे मुंह को साफ करने के लिए. In the same way, law can show how dirty we are, how terribly sinful we are. इसी प्रकार जो है व्यवस्था हमें ये दिखाता है कि हम कितने गंभीर पापी हैं. But only Jesus Christ can liberate us. लेकिन सिर्फ यीशु मसीह जो है हमें स्वतंत्र कर सकते हैं.
So we can see in verse 1, chapter 7, verse 1, or do you not know, brethren, for I'm speaking to those who know the law, that law has jurisdiction or power over a person as long as he lives. तो जैसे रोमियों का सातवां अध्याय उसका पहला वचन में कहा गया है, हे भाइयों, क्या तुम नहीं जानते, मैं व्यवस्था के जानने वालों से कहता हूँ कि जब तक मनुष्य जीवित रहता है तब तक उस पर व्यवस्था की प्रभुता रहती है। It is written of a verse 2 is written of a the example of a marriage. In marriage, say a married woman is bound by law to their husband as long as the husband lives. But if the husband dies, she is released from the law concerning the husband. और दूसरे वचन में कहा गया है, क्योंकि विवाहित स्त्री व्यवस्था के अनुसार अपने पति के जीते जी उससे बंधी है, परंतु यदि पति मर जाए तो वह पति की व्यवस्था से छूट गई। But then it says in verse 3, if while the husband is living, she is joined to another man, then she'll be called an adulterous person. But if she dies, she is freed from the law and she is not an adulteress, she can be joined to another person. इसीलिए यदि पति के जीते जी वह किसी दूसरे पुरुष की हो जाए तो व्यभिचारी कहलाएगी, परंतु यदि पति मर जाए तो वह उस व्यवस्था से छूट गई, यहाँ तक कि यदि किसी दूसरे पुरुष की हो जाए तो भी व्यभिचारी ना ठहरेगी। So when we are born again, what happens? The old man dies. We were married to the old man. The old man dies. We are free now. जब हमारा पुनर्जन्म हो जाता है तो हम जो पुराने शरीर से पुराने जो मनुष्य है उससे हम विवाहित थे वो मर जाता है और हम स्वतंत्र हो जाते हैं। Now, the intention of us getting born again is that we have to be married to Christ. और जो उद्देश्य है कि हम पुनर्जन्म लिया है उसका ये उद्देश्य है कि हम यीशु मसीह के साथ विवाहित हो जाएं। But it in many many Christians what happens is they get married to the law of God. They read the law, they are excited by the law. They, instead of getting married to Christ, it's almost like a love relationship with the law of God. तो लेकिन कई विश्वासियों के जीवन में ये होता है कि वो जो हैं व्यवस्था को पढ़ते हैं और उससे वो प्रेम करने लगते हैं और ऐसा मानो हो जाता है कि वो व्यवस्था से विवाहित है ना कि जो है यीशु मसीह से। सो इट इज आई बिलीव इट्स एक्सपीरियंस ऑफ एवरी पर्सन दैट नो एज वी ट्राई टू कीप द लॉ व्हाट हैपेंस इज से फॉर एग्जांपल वी ट्राई टू कीप द लॉ व्हिच सेज यू शुड नॉट गेट एंग्री और यू शुड नॉट लस्ट then what happens is all sorts of temptations and lusts and anger temptations to anger so many things are coming and we find is we are in tremendous bondage we are not able to get liberated to aisa hota hai ki hum jab jo hai vyavastha se bandhe hue hain तो और उसे प्रेम करना करने लग जाते हैं तो जैसे अगर हमसे कहा गया कि हमें गुस्सा नहीं करना चाहिए या ऐसे कामना नहीं लोभ नहीं करना चाहिए तो हम उसका उसके लिए हम प्रयास करते हैं लेकिन जो परीक्षा है वो बहुत ही जोर से हमारी ओर आती है और इसमें हम खड़े नहीं रह पाते। सो हियर अनदर डेथ हैज टू हैपन नाउ और अब यहाँ एक दूसरी जो है मृत्यु होने की आवश्यकता है। Now the law cannot die. God's word or the law, it is impossible for that law to die. जो व्यवस्था है वो कभी नहीं मर सकता। That means husband is not going to die. This husband is all alive and kicking and he is so powerful and so full of strength. There is no possibility of that law getting died. जो व्यवस्था जो परमेश्वर का वचन है वो कभी मर नहीं सकता वो हमेशा जिंदा रहेगा और वो पूरे ताकत से वो जीता है। Now the other alternative is now the wife has to die. That is, I have to die to the law. तो अभी ये होना पड़ेगा कि जो हम जो हैं
हम जो प्रभु को जानते हैं हमें मरना पड़ेगा, हमें जो है We have to die to the law. हमें व्यवस्था के प्रति मरना पड़ेगा. So that we can be again free to be get married to Christ. तो फिर हम आजाद हो सकते हैं कि हम यीशु मसीह के साथ हम विवाहित हो. That is what is written in verse 4. Therefore, my brethren, you, that means the wife, we are to be made to die to the law through the body of Christ, that you might be joined to another, that is Jesus Christ, to him who was raised from the dead. Now what happens? We can bear fruit to God. तो चौथे वचन में है, वैसे ही ए मेरे भाइयों, तुम भी मसीह की देह के द्वारा व्यवस्था के लिए मरे हुए बन गए कि उस दूसरे के हो जाओ जो मेरे हुओ जो मरे हुओं में से जी उठा, ताकि हम परमेश्वर के लिए फल लाएं. माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, यू नो, इफ वी लिव अ लाइफ मैरिड टू द लॉ, वी विल नेवर बी एबल टू बेयर फ्रूट टू जीसस. मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, अगर हम व्यवस्था के साथ हमारा विवाह अभी भी विवाहित है तो हम परमेश्वर के लिए कभी फल नहीं ला पाएंगे. Now Jesus said, "Come to me, all who are weary and heavy laden by trying to keep the law. I will give you rest." Now what you have to do is you have to be married to me. I can give you rest. You learn from me, and then you can come to a fruit-bearing life. तो जैसे यीशु मसीह ने कहा है, बोझ से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ, जो व्यवस्था को रखने के प्रयास में जो दबे हुए हैं मेरे पास आओ, मैं तुम्हें शांति दूंगा. Now we read in verse 5, for while we were in the flesh, the sinful passions which arose by the law, that means when we read the law about anger or pride or lust, you know what happens is all sorts of lusts are aroused. They are at work in the members of the body and they are bearing fruit to death. तो जैसे पांचवें वचन में लिखा है, क्योंकि जब हम शारीरिक थे तो पापों की अभिलाषाएं जो व्यवस्था के द्वारा थी मृत्यु का फल उत्पन्न करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थी. जैसे व्यवस्था में लिखा है कि हमें गुस्सा नहीं करना चाहिए, हमें घमंड नहीं करना चाहिए, ये सब जब हम पढ़ते हैं तो हम इसका प्रयास करते हैं, लेकिन जो है ये जो शारीरिक अभिलाषाएं हैं ये बहुत ही शक्ति से कार्य करने लगती है. And it results in death. और इसका फल ये होता है कि मृत्यु उत्पन्न होती है. Now what should happen now? Verse 6, we have to be released from the law. We have to die to the law so that we can be released from the law. Having died to that which we are bound. So we have to, the wife has to die. That is, I have to die to the law. So that what happens is, I can be married to Christ. And when I'm married to Christ, what happens? We come to a life where we can serve in the newness of spirit and not in the oldness of letter. तो जैसे छठवें वचन में लिखा है, हमें जो है, हम जो पत्नी है, हमें मरना पड़ेगा जिससे कि वो बंधन जो है व्यवस्था के साथ जो है वो टूट जाए और जो आत्मा की नई रीति से हम सेवा कर पाए. Not in the oldness of letter. और जो लेख की पुरानी रीति से नहीं. See, we can examine our own life. Is our Christian life a life of, you know, heavy, a life where we are trying very hard to obey God's law and a very burdensome life? Then we are serving in the oldness of letter. तो हमें अपने आप को परख कर देखना चाहिए कि क्या हम जो है बोझ से दबे हैं, हम ऐसा बहुत प्रयास कर रहे हैं परमेश्वर के वचन के अनुसार जीने के लिए, तो इसका ये मतलब है कि हम अभी भी जो है व्यवस्था से विवाहित हैं. You know, it's written in 2 Corinthians chapter 3, it's written, the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. जैसे 1 Corinthians? 2 Corinthians chapter 3. दूसरा कुरिन्थी तीसरा अध्याय में लिखा है कि जो प्रभु पवित्र आत्मा है वो
जो है हमें आजादी देता है. Yeah, so we have to remember that we should never make the law the Lord. No, that will only bring us to bondage. तो हमें हमेशा ये याद रखना है कि हमें व्यवस्था को कभी अपना प्रभु नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि वो हमें हमेशा एक बंधुता में लेकर आएगा. We have to make the Holy Spirit the Lord. जो पवित्र आत्मा है उसे हमें अपना प्रभु बनाना है. No, when Holy Spirit is Lord, know what happens? We come to the newness of spirit. जब पवित्र आत्मा जो है हमारी प्रभु बन जाता है, तो हमारे अंदर आत्मा की नई रीति आ जाती है. Now, what is the meaning of newness of spirit? It makes the Christian life really exciting, makes the Christian life really fresh. तो आत्मा की नई रीति का मतलब क्या हुआ कि जो आत्मा है वो हमारे अंदर एक ऐसी नवीनता और ताजगी लेकर आता है. Say for example, imagine you are defeated by lust or defeated by anger. No, the law comes hard upon you. See, you have done this sin. You are a terrible person. You are going to hell. That is the law. It will only condemn us. It will only bring us into bondage. तो उदाहरण के लिए जैसे अगर हम जो है व्यवस्था के अनुसार हम जो है उसके विरुद्ध हम गुस्सा करते हैं या कामनाओं में पड़ जाते हैं, तो व्यवस्था जो है वो हमसे कहेगा कि तूने पाप किया है, और बहुत ही कड़क रूप से हमारे ऊपर वो एक बोझ के समान वो हमारे ऊपर गिरेगा. Whatever the law says is absolutely correct. जो भी व्यवस्था कहती है वो एकदम सही है. It tells that you will go to hell. It is a, you are a terrible person. It will lead you to hell. It's absolutely true. जो भी वो कहता है वो एकदम सच है. वो हमसे कहेगा कि ये जो पाप है तुम्हें नरक तक पहुंचाएगा और तुम बहुत ही गंभीर पापी हो. ये सब सच है. But when we come to the Holy Spirit, when we make Holy Spirit the Lord, the Holy Spirit says that, see, whatever be your condition, I can lift you up from that situation. लेकिन जो पवित्र आत्मा है वो हमसे कहता है कि चाहे कुछ भी तुम्हारा जो अनुभव एकदम बुरा हो, तुम पाप में गिरे हो, लेकिन मैं तुम में ऐसी ताजगी लाऊंगा कि तुम उससे उस पर विजय पा पाओगे. Whatever be the situation, you can come to a life where you are standing under the waterfall of grace of God, and that grace of God can lead you to have victory over any sin in your life. Any, whatever be the condition of, whatever be the present condition, Holy Spirit can lead you to a victorious life, to a liberating life. तो पवित्र आत्मा हमसे ये कहेगा कि चाहे कोई भी परिस्थिति हो, जो पवित्र आत्मा है वो हमें अनुग्रह के झरने के नीचे खड़ा करेगा और हमें ऐसे उठाएगा कि हम किसी भी परिस्थिति में हो हम उस पर हम विजय पा सकेंगे. So please remember that law is a tutor or a teacher. It can just like a teacher, it can show us the terribleness of the situation, but it has to lead us to Christ, and only Christ can lead us. Christ can set us free. तो हमें ये समझना चाहिए कि जो व्यवस्था है वो एक शिक्षक के समान है. वो हमें जो पाप की गंभीरता है उसे हमें समझाता है, लेकिन उसका काम ये है कि वो हमें यीशु मसीह के ओर ले जाएं, क्योंकि सिर्फ यीशु मसीह हमें अपने पाप से छुटकारा दे सकते हैं. सो इट इज़ अ वेरी गुड थिंग टू रियली एग्जामिन आवर लाइफ एवरी डे. एम आई लिविंग और सर्विंग under the, as is written in verse 6, newness of spirit or the oldness of letter. तो ये बहुत ही जरूरी है कि हम अपने आप को परख कर देखें कि जो हम जीवन जी रहे हैं वो हम जो पवित्र आत्मा की नई रीति से हम सेवा कर रहे हैं या अपना जीवन जी रहे हैं. Is it that we are burdened by the law? We are, you know, things are so burdensome and boring. Then we are under the law. We have to come to the life where we are. The Holy Spirit is the Lord. He can lead us to an exciting life where Christian life is fresh and exciting.
तो हमें ये देखना है कि क्या हमारा जीवन जो है ऐसा बोझ से हम दबे हुए हैं व्यवस्था रखने की प्रयास में, और हम हमारे में बिल्कुल भी उत्साह नहीं है। तो हमें जो पवित्र आत्मा के पास आना चाहिए, क्योंकि पवित्र आत्मा हमें उत्साह से और ताजगी से भर सकता है। Now we can see in verse 7, what shall we say then? Is the law sin? May it never be. On the contrary, I would not have known sin except through the law. For I would not have known about coveting if the law had not said, you shall not covet. तो सातवें वचन में जैसे लिखा है, तो हम क्या कहें? क्या व्यवस्था पाप है? कदापि नहीं, वरन बिना व्यवस्था के मैं पाप को नहीं पहचानता। व्यवस्था यदि ना कहती कि लालच मत कर, तो मैं लालच को ना जानता। You know that the first nine commandments in the Old Testament, the ten, out of ten commandments, the first nine ones, they are external and any person can obey them. There is no need for the Holy Spirit's help to obey the first nine commandments. जो पहला जो नौ आज्ञाएं हैं जो परमेश्वर ने पुराने नियम में दिए थे, वो जो है उसके लिए वो बाहरी रूप का आज्ञा है जो अंदरूनी नहीं है। तो वो तो हम बिना पवित्र आत्मा के सहायता से कोई भी व्यक्ति उसे रख सकता है। But when we come to the 10th law, which says you shall not covet, you know, coveting is something. Coveting means lusting. You know, it is something which is inside. And when we try to obey that, we see that there is all sorts of coveting in my life. तो जो लालच जो दसवां आज्ञा परमेश्वर ने दिया, वो जो है वो हम वो एक अंदरूनी बात है। हम देखते हैं कि हमारे अंदर बहुत सारी लालसाएं उत्पन्न हो जाती है। We can see in verse 8, but sin taking opportunity through the commandment produced in me, coveting of every kind. For apart from the law, the sin is dead. That means I see in my life, say I am coveting money, I am coveting position, I am coveting my name, I am coveting maybe a neighbor's wife, I am coveting this thing, I am coveting house, I am coveting property. All sorts of coveting I see when I try to obey that law. उसे आठवें वचन में लिखा है, परंतु पाप में अवसर पाकर आज्ञा के द्वारा मुझ में सब प्रकार का लालच उत्पन्न किया, क्योंकि बिना व्यवस्था पाप मुर्दा है। हम देखते हैं कि जब हमसे कहा जाता है हमें लालच नहीं करना है, तो हम देखते हैं कि हमारे में इतने सारे लालसाएं हैं। जैसे हम अपने पैसा के लिए लालच करते हैं, पद के लिए लालच करते हैं, या अपने पड़ोसी के जो पत्नी है उसके लिए लालसा करते हैं, बड़े घर के लिए हम लालसा करते हैं। तो ऐसे बहुत सारी लालसाएं हम देखते हैं कि हमारे में है। So we can see in verse 9, I was once alive apart from the law, but when the commandment it says you shall not covet, which came, sin became alive, all sorts of coveting became alive, and I died. तो जैसे नौवें वचन में कहा है, मैं तो व्यवस्था बिना पहले जीवित था, परंतु जब आज्ञा आई तो पाप जी गया और मैं मर गया। तो हम देखते हैं कि जब हमसे कहा गया कि हमें लालच नहीं करना चाहिए, तो हमारे अंदर इतनी सारी लालसाएं उत्पन्न हो जाती हैं, हम इसे देखते हैं। And verse 10 says, this commandment which says you shall not covet, which it is supposed to give life to me, but what it really gave me, it gave me death. It gave me also, I'm falling into all types of coveting. It only gave me death in my life. और जैसे दसवें वचन में कहा है, और वही आज्ञा जो जीवन के लिए थी मेरे लिए मृत्यु का कारण ठहरी। जैसे हमने देखा कि लालच नहीं करना चाहिए, ये आज्ञा जब आई तो हम देखते हैं कि हमारे अंदर ये सब लालसाएं उत्पन्न हो रही है। So, verse 11, for sin taking opportunity through the commandment deceived me and through it killed me. क्योंकि पाप ने अवसर पाकर आज्ञा के द्वारा मुझे बहकाया और उसी के द्वारा मुझे मार भी डाला। So, verse 12, so then law is holy. There is no doubt that commandments of God are very good. They are holy. Commandment is holy. Righteous, good. There is no doubt about it. और
12वां वचन, इसीलिए व्यवस्था पवित्र है और आज्ञा भी ठीक और अच्छी है। तो परमेश्वर की जो आज्ञाएं हैं वो ठीक है, पवित्र है, वो कभी भी बुरा नहीं हो सकता। It has got a very good purpose. What is the purpose? It can show what is sin and the terribleness of sin it can show. जो इसका बहुत ही अच्छा उद्देश्य है व्यवस्था का, कि वो हमें दिखाएं कि पाप कितनी बुरी है और हमारी जो पाप है वो कितनी गंभीर है। And that is what is written in verse 13. Therefore, did that which is good became a cause of death for me, may it never be. Rather, it was sin in order that it might be shown to be sin by affecting my death. So the first thing that law does is, now because of law, I can say this is sin. I come to know that, say, anger is sin, jealousy is sin, lusting is sin. First of all, that is the first purpose of law. तो 13वां वचन, तो क्या वह जो अच्छी थी मेरे लिए मृत्यु ठहरी? कदापि नहीं, परंतु पाप उस अच्छी वस्तु के द्वारा मेरे लिए मृत्यु का उत्पन्न करने वाला हुआ, कि उसका पाप होना प्रकट हो, और आज्ञा के द्वारा पाप बहुत ही पापमय ठहरे। तो जैसे जो व्यवस्था है वो हमें ये दिखाता है कि पाप जो जो पाप है वो बहुत ही बुरी है, और वो हमें ये सिखाता है कि वो हमें मृत्यु तक लेकर जा सकता है। तो कितनी गंभीर है पाप करना, उस बात को हमें सिखाता है। सो वी शुड नेवर कॉल सिन बाय द नेम मिस्टेक और वीकनेस। तो हमें जो पाप है उसे कभी हमारी कमजोरी या हमारा जो गलती ऐसे उसे बुलाना नहीं चाहिए। Say for example, if we are a person who is getting all the time angry, we should not say, "Oh, that is my mistake. Anger is my weakness." Don't tell that. Now, Bible never encourages us to call these things weakness or mistake. जो जैसे हम पाप करते हैं और गुस्सा करते हैं तो हमें कभी ये नहीं कहना चाहिए कि वो मेरी गलती हो गई, क्योंकि जो वचन है वो कभी भी जो गुस्सा है, गुस्से को कभी वो गलती या कमजोरी नहीं कहता, वो उसे पाप ही बुलाता है। फर्स्ट पर्पस ऑफ लॉ इज दैट इट कैन शो एंगर, लस्टिंग, जेलसी, दे आर सिन, दैट इज द फर्स्ट पर्पस ऑफ लॉ। जो पहला उद्देश्य जो है व्यवस्था का वो ये है कि वो इन सब पापों को, जैसे गुस्सा या कामना या ईर्ष्या, ये सब पाप है, ये हमें समझाने के लिए व्यवस्था दी गई है। And verse 13 says the second purpose of law is that commandment, that through the commandment sin might become utterly sinful. और दूसरा उद्देश्य ये है कि जैसे 13वें वचन में कहा है, आज्ञा के द्वारा पाप बहुत ही पापमय ठहरे। It's something like, say for example, if in a house there are 4-5 lizards, we have no problem sleeping nicely. तो जैसे उदाहरण के लिए अगर हमारे घर में 4-5 छिपकली हैं, तो इससे हमें कोई घबराहट नहीं पैदा होती, हम अच्छी तरह सो सकते हैं। But imagine there is one cobra, one snake. It's not possible for any of us to sleep. We have to first kill that. Otherwise, it'll kill all of us by the next day. लेकिन अगर हमारे जो घर में एक सांप है, तो हम में से कोई भी सो नहीं पाएगा, क्योंकि कल सुबह तक हम सबको वो मार डालेगा, इसीलिए हमें उसे पहले मारना पड़ेगा। So the law shows us that, see, these things are not just harmless things like lizards. They are actually more miserable, more terrible than snakes, poisonous snakes. तो व्यवस्था जो है ये हमें ये सिखाता है कि ये एक छिपकली के समान हानि नहीं पहुंचाने वाला जानवर नहीं है, वो जो है सांप से भी बहुत खतरनाक है।
So the law can show that say anger is a sin, and that it is a through the commandment becomes utterly sinful. That means anger is a terrible sin, which can really take me to hell, which can destroy my life totally. तो जो व्यवस्था है वो हमें ये बताता है, सिखाता है कि जो गुस्सा है वो हमें नाश कर सकता है, हमें नरक तक लेकर जा सकता है, ये एक कमजोरी नहीं है. But we have to understand that law cannot liberate us. It cannot lead us to a life of liberation. तो लेकिन हमें ये भी समझना चाहिए साथ साथ में कि जो व्यवस्था है वो हमें आजादी या आजादी तक लेकर नहीं जा सकता है. The law says, see, if you want liberation from anger, I cannot help it. You have to go to Jesus Christ. तो जो व्यवस्था है वो ये सिखाता है कि अगर तुम्हें आजादी चाहिए, छुटकारा चाहिए इस पाप से, तो मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, तुम्हें यीशु मसीह के पास जाना पड़ेगा. We have to be daily filled with the Holy Spirit. Lead a life led by the Holy Spirit. That can lead us to liberation from sin. हर रोज जो है हमें पवित्र आत्मा से भरना पड़ेगा और पवित्र आत्मा के द्वारा हमारी अगुवाई की जाए. यही जो है हमें छुटकारा दे सकता है. I want to give you last an example from the life of Jesus. तो अंत में मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूँ यीशु मसीह के जीवन से. We can see in Matthew chapter 5. हम मत्ती का पांचवा वचन, पांचवा अध्याय में देख सकते हैं. And we can see in verse 39. और उसका 39 वचन में देख सकते हैं. It's written, whoever slaps you on the right cheek, turn to him the other also. अच्छा 39 वचन. सेकंड पार्ट. 39 सेकंड पार्ट सिस्टर. परंतु जो कोई तेरे दाहिने गाल पर थप्पड़ मारे उसकी ओर दूसरा भी फेर दे. Have you ever tried? You know, we can easily hit another person's left cheek, but to hit the right cheek is really difficult. तो हम देख सकते हैं अगर हम प्रयास करेंगे तो कि जो बायां जो गाल है उसको तो हम मार सकते हैं, लेकिन जो दायां गाल है उसको मारना मुश्किल की बात है. No, it, that verse shows that somebody really humiliates you. That's the intention of that verse. तो इस जो वचन है इसका उद्देश्य यह है कि अगर कोई तुम्हें बहुत ही घिनौना रूप से तुम्हारे साथ व्यवहार करे. But we have to, you know, this law is given by Jesus Christ. लेकिन ये जो वचन है, वो यीशु मसीह के द्वारा दिया गया है. But we can ask a question: Did Jesus obey this law? हम ये पूछ सकते हैं कि यीशु मसीह ने इस आज्ञा का पालन किया कि नहीं? Let's turn to John chapter 18. हम यूहन्ना 18 अध्याय में देख सकते हैं. Verse 22. और उसका 22वां वचन. It's written, when he said this, one of the officers standing gave Jesus a blow, saying, "Is this the way you answer the high priest?" So, one of the soldier officers gave a nice blow to Jesus' cheek. तो हम देखते हैं कि 22वें वचन में जब उसने यह कहा, तो प्यादों में से एक ने जो पास खड़ा था यीशु को थप्पड़ मारकर कहा, क्या तू महायाजक को इस प्रकार उत्तर देता है? तो हम देखते हैं कि ये जो व्यक्ति है उसने यीशु के गाल पर मारा. So what should Jesus do? He should have shown the other cheek. तो यीशु को क्या करना चाहिए था कि उन्हें जो है वो दूसरा गाल भी दिखाना था. Did he do that? क्या यीशु ने ये किया? No, Jesus said, verse 23, Jesus answered him, if you have spoken wrongly, bear witness of the wrong. If
rightly, why do you strike me? Jesus asked him that question, why do you strike me? हम देखते हैं 23वें वचन में यीशु ने उसे उत्तर दिया, यदि मैंने बुरा कहा तो उस बुराई की गवाही दे, परंतु यदि भला कहा तो मुझे क्यों मारता है। तो हम देखते हैं कि यीशु मसीह इधर उस व्यक्ति से प्रश्न करते हैं कि तुमने मुझे क्यों मारा। So we can see that actually according to the law, Jesus did not keep that law. तो इस जो आज्ञा के मुताबिक हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह ने उस आज्ञा का पालन नहीं किया। The reason is because he was not married to the law, he was married to the Holy Spirit. ये इसीलिए वो कर पाए क्योंकि उनकी जो विवाह है वो व्यवस्था के साथ नहीं थी लेकिन With the Holy Spirit. क्योंकि उनका विवाह जो है पवित्र आत्मा के साथ था। Holy Spirit told him that time, now you ask him this question, why do you strike me? You ask him that question to him. तो पवित्र आत्मा ने तब उनसे कहा कि तुम ये प्रश्न पूछो कि मुझे क्यों मारा। So we can see in the life of Jesus himself that he was free from the law, he was married to Jesus, married to the Holy Spirit. तो हम यीशु मसीह के खुद के जीवन में ये देख सकते हैं कि उनकी जो विवाह है वो व्यवस्था से नहीं थी लेकिन पवित्र आत्मा से थी। So may God lead us to such a life. तो परमेश्वर हमें ऐसे एक जीवन की ओर हमें आगे लेकर चले। Yeah, you know, when I read this chapter before, I really found this is one of the difficult chapters, especially verse 9 and 10 puzzled me. I mean, I was once alive apart from the law, but when the commandment came, sin became alive and I died. And this commandment, which was to result in life, proved to result in death for me. I was really wondering, so like a lot of questions were there in my mind. Then why did God give law if that same law resulted in bringing death? But thank God later, when I had a discussion with the elder brothers, I got light on these verses. So it is not that we were not sinning before the law. So we were sinning even without the law. But the law made us conscious of our sin. A man of God was explaining, was comparing this with a signpost. You know, especially on highways, we would see some signpost indicating the speed limit. So imagine you're driving a car at 120 and it is clear that you're over speeding, especially in the Indian context. But suddenly when you see a signpost indicating 100 speed limit, then you became very conscious. I mean, that makes clear that you're over speeding. So that consciousness will come. So it lies like that signpost indicating how sinful we are. Okay, I'll just share a little briefly. मैं एक संक्षिप्त रूप में आपसे बांटूंगा। All I want to say is that the word of God is and God's plan is tremendous and wonderful beyond words. जो परमेश्वर की योजना है वो हमारे जो विचार से परे है और बहुत ही सुंदर योजना है परमेश्वर का। We may think that this is just words, you know, some description, no, but this has got tremendous meaning right from the foundation of the world. लेकिन ये जो वचन है, हम इसके बारे में ऐसा सोच सकते हैं कि ये तो सिर्फ वचन है, लेकिन इसमें बहुत शक्ति है और इसमें जो ऐसी शक्ति है जो संसार के उत्पत्ति से पहले परमेश्वर की योजना है इसमें। So that is the voice is a bit low. Can you raise it? My voice? Okay, yeah. I'll raise my voice.
That is the power of the word of God, that it is absolutely beyond compare, the word of God. तो हम देखते हैं कि जो परमेश्वर का जो वचन है उसमें इतनी शक्ति है कि वो हम उसके बारे में सोच भी नहीं सकते. And the plans that God makes is beyond what we can describe. जो योजनाएं परमेश्वर बनाते हैं उसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते हैं. When we read it and then when God opens our eyes, it just blows our imagination. जब हम परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं और वो हमारे मन में हमें वो समझ में आ जाता है तो वो एक विस्फोटक के समान है. वो ऐसे वो हमारे अंदर ऐसा एक बदलाव लेकर आता है. One of the psalmists said, when I read your word, I find it like, great spoil. तो हम देखते हैं कि भजन संहिता में एक जो स्तोत्र संगीत लिखने वाले वो कहते हैं कि जब मैं आपका वचन पढ़ता हूँ तो उसमें मैं मुझे ऐसे लगता है कि मुझे कुछ खजाना मिल गया है, धन मिल गया है. So, I just want to share a little bit what I read, and this, as Brother Karunakar said, this is a very difficult chapter. जैसे Brother Karunakar ने कहा कि ये बहुत ही एक मुश्किल है समझने के लिए ये जो अध्याय है. I read Romans and I get stuck up in chapter 7. मैं जब भी रोमियो का पुस्तक पढ़ता हूँ तो मैं जो सातवां अध्याय में मैं अटक जाता हूँ. So I'll just share, because the time is less, I'll just share a little bit. क्योंकि समय कम है तो मैं बहुत ही कम बांटना चाहता हूँ. Or do you not know, brethren, for I'm speaking to those who know the law, that the law has jurisdiction over the person as long as he lives. हे भाइयों, क्या तुम नहीं जानते, मैं व्यवस्था के जानने वालों से कहता हूँ कि जब तक मनुष्य जीवित रहता है तब तक उस पर व्यवस्था की प्रभुता रहती है. We are all under the law of the land and the law of all the laws which are there, but that is only as long as we live. जैसे कि हम सब जो हैं आज्ञा के अधीन या व्यवस्था के अधीन है, जैसे इस देश के आज्ञा के अधीन है हम सब, लेकिन तब तक जब तक हम जीवित हैं. So verse 2 says, so there is a law for marriage in the land. तो जैसे दूसरे वचन में कहा है कि जो विवाह के बारे में कहा है कि विवाह के बारे में भी एक जो आज्ञा है, एक व्यवस्था है. We all know that when married couple, a person cannot just go and marry another person just because he or she likes. तो हम जानते हैं कि जब एक व्यक्ति जो विवाहित है वो क्योंकि किसी और उसे अच्छा लगने लगता है तो वो ऐसे ही जाकर उससे दूसरी शादी नहीं कर सकता. So, but if one of them dies, then we know that the law, that person is free from the law and is free to marry. लेकिन हम ये भी जानते हैं कि अगर उनमें से एक व्यक्ति मर जाता है तो वो जो जिंदा है वो आजाद हो जाता है किसी और से शादी करने के लिए. And verse 3 says, while the husband is living and if say the wife goes and joins herself to another, then the law of the land and the biblical law says you are an adulteress. तो जैसे तीसरे वचन में कहा गया है कि यदि पति जीवित है और जो एक दूसरे पुरुष के साथ एक जो औरत है वो चली जाए तो वो जो है इस देश का जो कानून है और वचन के अनुसार जो कानून है उसके विरुद्ध वो जा रही है. Similarly, when the husband does that, the same thing. और जब पति करता है तो भी वो जो है व्यवस्था के विरुद्ध जा रहा है. Now, God has used this analogy to explain one tremendous truth.
परमेश्वर ने एक ऐसा उदाहरण का उपयोग किया है, एक बहुत ही अनोखा जो सत्य है उसे हमें समझाने के लिए. एंड दैट वी फाइंड इन वर्सेस 4 एंड 5, वर्सेस 4 स्पेशली. और हम इसको चौथे वचन में देख सकते हैं. ओके, सो हियर इट सेज, yeah, brothers and sisters, verse 4, we'll just read. Therefore, my brethren, you were also made to die to the law through the body of Christ, that you may be joined to another, to him who was raised from the dead, that we might bear fruit for God. वैसे ही हे मेरे भाइयों, तुम भी मसीह की देह के द्वारा व्यवस्था के लिए मरे हुए बन गए, कि उस दूसरे के हो जाओ जो मरे हुओं में से जी उठा, ताकि हम परमेश्वर के लिए फल लाएं. So we are all married. All of us are married to the law. तो हम सब जो हैं, हम व्यवस्था से विवाहित हैं. Christians are married to the biblical law. जो क्रिस्ती हैं, वो जो बाइबल का जो व्यवस्था है. And the others are married to some law or the other. और जो अन्य लोग हैं, वो दूसरे व्यवस्था से के अधीन हैं. So the law is considered as the husband in this case. यहाँ जो है जो व्यवस्था है उसे एक पति के समान माना जाता है. And we are the wife. और हम जो हैं पत्नी हैं. So we have the law, and as Brother Sam said, the law is a good thing. और जैसे एक हम जो पत्नी हैं और जो व्यवस्था है वो एक पति है और वो बहुत ही अच्छा है. There is no law which is bad. कोई भी ऐसी आज्ञा नहीं है जो खराब है या बुरा है. The law was meant to correct things. जो आज्ञा है वो इस कारण दिया गया कि जो गलत बात है उसे ठीक किया जाए. We also make our own laws of, you know, I should get up early in the morning, or I should make resolutions. Those are all laws. जैसे हम खुद भी कुछ ऐसे आज्ञाओं का पालन करना चाहते हैं, जैसे मैं सुबह जल्दी उठूंगा, या ऐसे बहुत सारे हम खुद भी अपने लिए कुछ ऐसे जो आज्ञाएं रखते हैं. And when we fail to do that law, we feel condemned. और जब हम उसे रख नहीं पाते तो हम दोष के अधीन आ जाते हैं. So the law is something good, but and we are married to that law. और जो आज्ञा है वो एक बहुत अच्छी बात है और हम उसके साथ हमारा विवाह हुआ है. And one thing we must remember, that the law does not excuse. The law does not say, okay, it's all right for now. Once you break the law, you have broken the law. तो जो आज्ञा है वो कभी भी हमें छोड़ नहीं देता कि तुमने अभी ये जो आज्ञा है इसे माना नहीं, करके हमें कभी छूट नहीं देता है. So there is a life of living under this law, which is not a very pleasant life. और इस जो आज्ञा है इसके अधीन जीने का जीवन जो है वो बहुत ही सुहावना जीवन नहीं है. It may lead us to a good moral life, but it's a strenuous life. वो हमें एक अच्छे जीवन की ओर लेकर तो जाता है, लेकिन वो बहुत ही भोज या प्रयास से दबे हुए जीवन के समान होता है. We would rather be free from that sort of life. हमारी जो इच्छा है वो है कि हम ऐसे जीवन से हम छुटकारा पाए. So now God in his wonderful plan, what he did is to make us to give us something better. God, anyone who believes in Christ, truly believes in Christ, you know, that means has repented of the sin and believes in Christ, God has made a wonderful plan. तो परमेश्वर का जो योजना है वे बहुत ही अद्भुत योजना है जो उन्होंने बनाया, कि
अगर कोई भी व्यक्ति यीशु मसीह में विश्वास करे उसका ये मतलब कि उसने अपने पाप से पश्चाताप किया और वो यीशु मसीह पर विश्वास करता है. Then what God did is he made us the wife to die. When Christ died, the Bible says our old man was crucified with him. तो परमेश्वर ने ये किया कि जब यीशु मसीह क्रूस पर मारे गए तो हम जो हैं उनके साथ हमारा भी मृत्यु हो गया. This is for all those who believe in Christ and give their life to Christ, that when Christ died, our old man died with him. तो ये उन सब विश्वासियों के लिए हैं जो यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं कि जब वो विश्वास करते हैं तो जो पुराना व्यक्ति जो है हम में जो है वो यीशु के साथ जब वो क्रूस पर मारे गए तो उनकी भी मृत्यु हो गई. Now the law is without a wife. तो अब जो व्यवस्था है वो बिना पत्नी के है. Now also what has happened for those who believe in Christ and he gave them their life to Christ, when Christ rose, we rose up with him. तो जिन्होंने भी यीशु मसीह पर विश्वास किया जब यीशु मसीह जी उठे तो उनके साथ जिन्होंने भी विश्वास किया वो भी उनके साथ जी उठे. Now this is called the new man. तो अब इस व्यक्ति को नया मनुष्य कहा जाता है. And God has created this new man. और परमेश्वर ने इस नए व्यक्ति का सृष्टि किया है. The old man has died. जो पुराना व्यक्ति है मनुष्य है वो मर गया. And this new man is which is the wife can be joined to Christ who is the husband. तो अभी जो ये नई स्त्री है जो पत्नी है वो अब यीशु मसीह के साथ जुड़ सकती है उनके साथ विवाह हो सकता है. And Christ is totally different from the law. और जो यीशु मसीह है वो जो व्यवस्था से एकदम अलग है. He is the one who has given his life for us. और वो ऐसा व्यक्ति है जिन्होंने हमारे लिए अपने जीवन की कुर्बानी दी. The law makes demands, but Christ doesn't make demands, but Christ helps us. जो व्यवस्था है वो हमसे चाहता है कि हम कुछ आज्ञाओं को रखें या पूरा करें लेकिन यीशु मसीह ऐसे नहीं है. वो हमसे प्रेम करते हैं और उन्होंने वो हमारा मदद करना चाहते हैं. So that is the new covenant. ये है जो नई वाचा है. And if we have to really know this new covenant, if we have to know this new life in Christ. तो अगर हम इस नए जीवन को जानना चाहते हैं तो हमें इस नए जीवन को चखना पड़ेगा. And the verse 4 says that we might bear fruit for God. और जैसे चौथे वचन में कहा गया है परमेश्वर के लिए फल लाएं. So we are joined with Christ and now we will bear fruit for God. तो जब हम यीशु मसीह के साथ जुड़े हैं तब हम परमेश्वर के लिए फल ला पाएंगे. When we are joined to the law, we cannot bear fruit for God. जब हम व्यवस्था से जुड़े हैं तब हम परमेश्वर के लिए फल नहीं ला पाएंगे. Yeah, I would stop right now. So, और मैं एक मैं खुद मेरे लाइफ में जो अनुभव कर रहा था मैं अनुभव कर रहा हूँ चीज मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे कि सैम शेयरिंग कर रहे थे कि परमेश्वर मैं बिलीव करता हूँ कि परमेश्वर सभी विश्वासी भाइयों को अनुमति देता है कि एक व्यवस्था से शादी हो जाए ताकि हम समझ सके कि हम कितने बड़े गुनहगार हैं कितने बड़ा पापी है. और जो व्यवस्था जो परमेश्वर ने दिया व्यवस्था सही है परफेक्ट है बट उस व्यवस्था को हम पालन नहीं कर सकते हमारे जीवन में. हमने जब देखा कि मेरा भी एक लाइफ मैंने 2011 में सैम के द्वारा ही ये टीचिंग मुझे मिला था और मैं प्रभु को धन्यवाद करता हूँ इवन मिलने के बाद भी मेरा शादी व्यवस्था के साथ हो गया.
और मैं इतना लीगलिज्म में चला गया और इतना यू नो बिग बर्डन था मेरे लिए, तो वो ये कैसे मैं पूरे कर सकता हूँ, मेरे को तो हो रहा नहीं, मैं खुद से ट्राई कर रहा हूँ और मैं बिलीव करता हूँ कि परमेश्वर ने अनुमति दिया ताकि मुझे सीख सकूँ कि ये व्यवस्था तो अपने आप से नहीं रख सकता मुझे। ज्यादातर मुझे कॉन्डमनेशन में, ज्यादातर मैं अपने आप को दोषी में ठहराता था, प्रभु मैं ये नहीं कर पा रहा हूँ, मैं चाहता हूँ, मेरे अंदर इच्छा है प्रभु, मैं करना चाहता हूँ बट मैं नहीं कर पा रहा हूँ। बट मैं प्रभु, जैसा गैलेशियन ने ब्रदर सैम ने बताया, गैलेशियन चैप्टर 3:23 में लिखा है कि हाँ 24 में लिखा है, इसीलिए व्यवस्था मसीह तक पहुंचने को हमारा शिक्षक हुआ है कि हम विश्वास से धर्मी ठहरे। यहाँ पे लिखा है इसीलिए व्यवस्था मसीह तक पहुंचने के लिए, मतलब ये व्यवस्था हमको मसीह तक पहुंचाना चाहिए। तो मैं प्रभु को एग्जैक्टली मेरे जीवन में मैं देख रहा हूँ कि प्रभु ये व्यवस्था मेरे लिए मसीह तक हमको पहुंचना चाहिए। हमको हमको ये है, प्रभु हमको अनुमति देता है कि हम कितने बार गिरे, हमको समझ में आए, अपने डीप डाउन में हमको समझ में आया कि प्रभु मैं मेरे अंदर एक अच्छाई नहीं निकल सकता, बुराई निकल सकता बहुत सारा, पर प्रभु मुझे प्लीज मुझे मदद करो। जब मेरे क्राइस्ट से जब हम शादी करेंगे तो ये व्यवस्था जैसे नहीं है हम, लेकिन परमेश्वर यीशु मसीह हमको एनकरेज करेगा, हमारा न्यू हस्बैंड हमको एनकरेज करेगा, हम इवन हम फेल हो जाए, हम डिस्करेज हो जाए, तो परमेश्वर यीशु मसीह हमको जिस तरह व्यवस्था हमको कंडेम करते उस तरह कंडेम नहीं करेगा, हमको एनकरेज करेगा कि हम वापिस से ट्राई करो, वापिस से कोशिश करो, मैं साथ में हूँ। ये मैं चीज मेरे लाइफ के अंदर मैं अनुभव कर रहा हूँ। मैं प्रभु को धन्यवाद करता हूँ इतना खूबसूरत गॉस्पल जो मेरे लिए रखा, मुझ जैसे पापी के लिए। मैं धन्यवाद करता हूँ कि हमारे भाई एल्डर के द्वारा परमेश्वर हमको और भी स्पष्ट करा रहे हैं, हमको क्लियर कर रहे हैं, हमको समझने के लिए। मैं विश्वास करता हूँ कि हम सभी भाई बहन इस दौर से गुजर रहे और इस दौर को अनुभव करें प्रभु का, प्रभु तक हम यीशु मसीह तक पहुंचे, ताकि यीशु के द्वारा, ना कि व्यवस्था, सिर्फ यीशु के द्वारा हमारे जीवन में वो छुटकारा है, उद्धार है, उसके द्वारा हम धर्मी गिने जा सकते हैं, सिर्फ विश्वास के द्वारा यीशु मसीह। यस, प्रेज गॉड इसके लिए।